अच्छा भाई साहब, चलता हूँ मैं। अरे सुरेश कहाँ को जा रहा? अरे खासी गुलजारी कई बदाकन भी जाए और बड़ा बड़ा बदाकन भी दुआई लिया है अपन यार, सब कुछ कर लेने गणेश भी खा लेने तो भी खासी गुलजारी। क्या सुरेश, तने तो बाई कर दी, पास में छोरो और गांव में डिंडोरो। अरे यार मैं करूंगा तेरी समस्या को। कौन सा डॉक्टर की डिग्री ले रखी है तू? तेरा खुद का तो 10 थम रहा को मेरा खांसी को इलाज। एक तो यार हर जगह बेइज्जती मत करया कर यार सुरेश तू मेरी। अरे संजिया एक महीना हूँ तंग हो लेने रे खांसी गुलजारी। यार सुरेश न्यू बताए तेरी खांसी जड़ों खत्म करवानी है या धीरे धीरे करवानी है? अरे संजिया न्यू लग गया कि फेफड़ा ही सारा बाहर ना आऊंगा, मेरा इलाज करवा दे। आज तने अइया का बेदगन लेके चलूंगा, तेरी खांसी के तन नहीं खत्म कर देगा। मतलब तेरी खांसी ना जड़ों ही खत्म कर दूंगा, जड़ों ही इलाज करवा दूंगा तेरी खांसी को। साल भाई साल मेरी खांसी जरूर खत्म करवा दे। अरे गिलास ना तो दे दे उरे जरा। अरे यार ले ये भी दर दूं, ले गिलास ना दर दिया ले। हाँ गिलास ना बगा दे तू गणों में तो बोल रहा है मारो गिलास में बगावा किमी करा, तू ज्यादा बोल रहा तो तन्ना बगा दे। चल ले। कल तक तो सुरह ठीक था, एक दिन में इसके सुरह का के बढ़ गया है? गूंगा, कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है। यो कुछ कह तो रहा है पर समझ में नहीं आ रही। अरे क्या हो गया, क्या हो गया, क्या कह रहा है? अच्छा रुक रुक लेके आऊं, रुक रुक जा तू। ले है पे लिख दे, ले हाँ। चल चल आजा। तेरी गाल का ये कड़ी हुआ अगर है। अरे रुक जा, रुक, अरे रुक जा संजय, निकाल के नीचे चप्पल की दूंगा, रुक जा। अरे दारू बाद में पिलाएंगे, कोई इलाज कर लेने दो एक बार पहला। जो कह बैठकर दवाई दुआ के लाया तने करने लाग रहे हो, रुक जा, कोई इलाज करने दे एक बार पहला। अरे कड़े भाग रहे हो तो मान देख के। अरे ना ना मैं कड़ी भाग रहे हो, मैं तो आर्मी की तैयारी करने लग रही हूँ। अरे तने इसका हलक में के दिवा दिया था, यो ऐ करता घूम रहा है। अरे यार मैं के दिवा तो यो ही बोलियो मेरी खांसी को जड़ों इलाज करवा दे, मैं तो करवा दियो। अरे तने खांसी खत्म कराने खातर गए थो, ए बेचारे गुंगो करवा दियो बेचारो। अरे तो भाई इसमें मेरी क्या गलती है, यो ही बोलियो थो मन तो। भाई तेरी गलती है, इसमें इतने ढंग की दवाई दिवानी थी। दुआई है? दुआई तो मैं दुआई को नहीं। हाँ अरे भाई फेर के दिवा दिया इसके मुंह में। अरे मैं तो आगे गला में फेविकोल गिरवाया थो। भाई इस हिसाब से अगर इसके 10 लगे होते तो क्या करता? कर तो के साला का बेल्डिंग करवा दे तो वो डिबा थी अपना गन तो। बेटे मेरे से पंगो मत ले लिए, सारा सिस्टम ना हिला के रख दूंगा, बेल्डिंग करवा देगा। राम राम सारे भाइयों को, कैसे लगी आपको मेरी वीडियो? भाई अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज भाई मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर देना, और भाई इससे और अच्छी अच्छी वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे। और भाई अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और तुम्हारा भाई आपको और अच्छी हंसाएगा जितना भी मुझसे हो पाएगा। जय हिंद, जय भारत।